बैक टू माई चैनल गाइस, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे और फिटफाट होंगे। दोस्तों यहाँ पर मैं अपने परिंदों को डालूँ दाना, तो चले सबको मैंने दाना डाल दिया है। तो भी बारी बारी इनके केज में रखते हैं, तो चले रखते हैं। तो भी बारी बारी इनको रखते हैं दाना, इनका अभी यहाँ पर रखते हैं इसमें। मैंने इनका दाना वगैरह डाल दिया, तो अभी इनकी तारे वगैरह लगाते हैं, इनका बंद करते हैं। पहले से काफ़ी मौसम वगैरह भी अच्छा हो गया है और परिंदे भी मान लो इतनी सर्दी नहीं रह गई, अब काफ़ी धूप वगैरह भी लगती है। मैं अपने परिंदों वगैरह को भी लगवाता हूँ, धूपें वगैरह भी होती हैं, तो इतनी सर्दी भी नहीं है। नॉर्मल मौसम है, ना इतना सर्दी है ना इतनी गर्मी। तो अभी इनको पानी वगैरह डाल दिया था, ये देखें पानी वगैरह भी डाल दिया था, वो भी इन्होंने पी वगैरह लिया अपना। यहाँ पर मैंने इनको दाना वगैरह दे दिया है, साथ ही आगे माशाल्लाह देखें खाने वगैरह भी लग गए हैं अपना। ये देखें अभी खा रहे हैं, सारे आ गए हैं। अभी पहले से काफ़ी ज़्यादा सुल्तान के पीछे से टेल में भी सफ़ेद न्यू बाल आ रहे हैं, गर्दन पे भी काफ़ी ज़्यादा आए हैं न्यू। ये देखें इसके अब गर्दन पे ज़्यादा बाल ही जा रहे हैं, पहले अब टेल पे भी कम थे, अब टेल पे भी ज़्यादा हो गए हैं। ये देखें पीछे भी सारे न्यू बाल आए हैं इसके, ये वाले काफ़ी माशाल्लाह अब न्यू बाल निकाल रहा है अपने ये ना। मैंने अपनी मुर्गियों को खोल दिया, तभी ये देखें यहाँ पर मैंने खोल दिया, इनको खाने भी लगी आते सारी। मैं ऊपर आ चुका हूँ, तुम्हारा सूरजमुखी जो पौधा था ये देखिए बेचारा ख़त्म हो गया है। अब चलें, क्या पता ये न्यू होगा फिर से, इधर से ऐसे इसके पुराने वाली जहाँ से ये पत्ते हैं ये झड़ जाएं, आगे ये न्यू पत्ते उठा ले अपने, क्या पता। रानी भी यहाँ घूम फिर रही है अपना। मैंने काफ़ी शॉर्ट वीडियो भी फेंकी थी, तो उसके भी मैंने व्लॉग की टाइमिंग चेंज भी बताई थी कि ये टाइम होने करेगा मेरे व्लॉग का। तो यार वीडियो को भी लाइक सब्सक्राइब कर दिया करो, शॉर्ट वीडियो को भी लाइक सब्सक्राइब कर दिया करो। मैं आपके लिए यार वीडियो वगैरह बनाता हूँ। तो पहला आज धूप वगैरह तो निकली ही है, वैसे साफ़ हुआ है आज मौसम, ना कोई धुंध वगैरह कुछ नहीं है, आज साफ़ सुथरा मौसम है। ये देखें धूप वगैरह आज निकली है। मैं सबको पानी दे रहा हूँ, जिनको दे दिए इसको देता हूँ, इसको भी दे देते हैं। यार ये भी हमारा पौधा है, ये देखिए ये भी काफ़ी बड़ा हो गया है, इसके बीच एलोवेरा भी उगड़ी है, इसको भी डाल देते हैं पानी। तभी सभी को पानी डाल दिया है मैंने। इधर चिड़ियों वैसे परिंदों के लिए भी डाल देते हैं, और परिंदों के लिए डालते हैं पानी, परिंदे वगैरह आगे पी लेते हैं। तो अभी ये देखें मैंने सारा को पानी दे दिया, यहाँ परिंदों के लिए भी डाल दिया, पौधों वगैरह को भी डाल दिया है। तो अभी हम चलते हैं नीचे चलते हैं। अब ये देखें अपना मदद वगैरह से बैठे हैं, अपने बॉक्सेस वगैरह में भी जा रहे हैं। अभी ये नहीं कि मतलब कि नहीं जा रहे हैं अपने बॉक्सेस वगैरह में भी। तो अभी तक तो इन्होंने कुछ वगैरह अंडे वगैरह तो नहीं दिए, इनको रोटी वगैरह भी भिगो के दी थी, वो इन्होंने सारी ख़त्म वगैरह कर ली है अपनी, काफ़ी मैंने इन्होंने दी थी, ये खा ले थी इन्होंने। दोस्तों आज की हमारी वीडियो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक लाजमी कर दीजिएगा और हमारे चैनल में बैठ कर सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह कल एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। अभी के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।